माशाल्लाह। सुबह बहर सुबह का 5 बजे हैं। मैं वॉक के लिए निकला हूँ। माशाल्लाह सुबह सुबह गऊ का मौसम बहुत ज़्यादा प्यारा और ख़ूबसूरत होती है। सुबह सुबह आसमान पर बादल भी छाए हुए हैं और मेरा उम्मीद है कि इंशाल्लाह बारिश होगी और बारिश का इम्कान भी है, क्योंकि बादल बहुत ज़्यादा काले घटाई आ चुकी हैं। तो मैं इस तरह रोड पर वॉक करता हूँ। सुबह सुबह परिंदे भी खूबसूरत आवाज़ों में चहचहा रही हैं, जो बहुत ज़्यादा मज़ा कर लेता है। और नहर तो खूबसूरती में इजाफ़ा पैदा कर लेते हैं। हाय गाइस, अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू माय न्यू व्लॉग। मैं मोहम्मद शाबान। उम्मीद है कि आप सब लोग खैरियत से होंगे। अगर आप हमारे चैनल पर न्यू हो, चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब एंड वीडियो को लाइक शेयर कमेंट कर देना। तो मैं वॉक करते करते बाज़ार में आ चुका हूँ। बाज़ार पूरा का पूरा आप है, क्योंकि सारे के सारे दुकान आप लोगों को नज़र आएगी। यहाँ पर ये कुत्ते मौजूद है, लेकिन ये कुत्ते कुछ नहीं कहता। सिर्फ एक दुकान ओपन है, वो भी दूध वाला, क्योंकि सुबह सुबह गाँव में दूध का बहुत ज़्यादा ज़रूरत होती है। तो इसी वजह से ये सुबह आते हैं और सुबह सुबह काम स्टार्ट कर लेते हैं। तो अभी मैं बिल्कुल बाज़ार में आ चुका हूँ और बाज़ार का शॉप है, चेक करो किस तरह पे परिंदे यहाँ पर घूम रही है और बहुत ज़्यादा मज़ा कर लेते हैं। ये सारे के सारे परिंदे मैना हैं। और इस बाज़ार का नाम है टेल चौक मुटी बांडा। ये देखो नाम, ये है हमारे गाँव का नाम। ये मुटी बांडा हमारे गाँव का नाम है और इस बाज़ार का नाम है टेल चौक। और ये है हमारे गाँव का बड़ा प्लाज़ा और इसमें बहुत ज़्यादा शॉप भी हैं, लेकिन सारे के सारे बंद हैं। तो थोड़ी देर बाद ये भी ओपन हो जाएगी। यहाँ पर मैं आप लोगों को सब्ज़ी का बागात दिखाता हूँ और ये है सब्ज़ी का बड़ा खेत और भिंडियों का। इसमें सारे के सारे भिंडी का सब्ज़ी है। देखो यहाँ से ये स्टार्ट होता है और वहाँ पर ये ख़त्म होता है। और माशाल्लाह इसने खूबसूरत भिंडी भी किया है, लेकिन अभी शबनम गिर चुकी है तो मैं इसी वजह से अंदर नहीं जा सकता, लेकिन ट्राई करूँगा कह जाऊँ। देखो शबनम चेक करो कितना ज़्यादा शबनम गिरी है। ये देखो माशाल्लाह इसने कितना ज़्यादा खूबसूरत भिंडी का सब्ज़ी किया है। हमारा एक भाई है, वो हमें कमेंट करता है कि हमें सब्ज़ी का बागात दिखाओ। तो ये देखो सब्ज़ी का बागात, ये है भिंडी का सब्ज़ी और भी मैं आप लोगों को सब्ज़ी का बागात दिखाता हूँ। तो ये है हमारा कज़न्स का मकई का खेत, लेकिन मकई अभी नहीं किया यार। देखो
यहाँ पर ये मकई हो गई है, लेकिन ये अभी थोड़ा कच्चा है, सही से दाना नहीं बना है। और यहाँ पर हमारा कज़न ने सब्ज़ी भी उगाया है, तो मैं आप लोगों को वो सब्ज़ी भी दिखाता हूँ। ये मिर्ची का पौधा चेक करो, और ये है बैंगन का पौधे। इसने यहाँ पर छोटे छोटे बैंगन भी किए हैं, देखो ये छोटे छोटे बैंगन किए हैं। तो वॉक मैंने कंप्लीट कर ली और अभी वापस ही कर ली घर की तरफ। तो घर में जाऊंगा, सुबह का नाश्ता भी तैयार होगी, तो सुबह का नाश्ता करूंगा और सुबह का नाश्ते के बाद फिर कॉलेज के लिए तैयारी करूंगा। रोड बिल्कुल खाली है। तो ये गन्नों के पत्तों पर शबनम चेक करो, पूरा दिन बहुत ज़्यादा गर्मी चलती है, जब रात होती है तो इतना ज़्यादा शबनम गिरती है। देखो गन्ने का सारे के सारे पत्ते शबनम से भरे पड़े हैं। तो मैं अभी अपने गली में आ चुका हूँ और अभी थोड़ी देर बाद सूरज भी निकलेगी। तो जानवरों को चारा भी डाल दिया था, हमारा बकरी और बबली को, तो उन लोगों ने चारा खा लिया है और अभी यहाँ पर आराम से लेट गई हैं। चन्नू अभी भी चारा खा रहा है, लेकिन चिंटू यहाँ पर कोला घूम रहे हैं घर में, ये बहुत शरारती हैं। और पीनू भी इधर घर में मज़े से घूम रही है। मैं जब भी व्लॉग स्टार्ट कर लेता हूँ, पीनू हमारे पास आती है और ये बोलती है कि हमें गाइस को दिखा दो। तो सूरज भी अभी निकल चुका है और कितना ज़्यादा प्यारा लग रहा है। तो सुबह का नाश्ता बिल्कुल तैयार हो चुकी है। सुबह का नाश्ते में चाय और पराठे हैं। चनक में चाय है और मैंने चनक से अपने लिए कप में चाय डाल दिया है। तो चाय के साथ अभी हम पराठा मज़े से खाएंगे और फिर कॉलेज के लिए रेडी हो जाएंगे। तो मैं अभी कॉलेज के लिए बिल्कुल तैयार हो चुका हूँ और घर से निकला हूँ, अभी जा रहा हूँ कॉलेज की तरफ। आज सुबह सुबह गर्मी बहुत ज़्यादा है और सही से धूप भी नहीं लग रही। अगर धूप सही से लगना शुरू हो जाएगी तो फिर कितना ज़्यादा गर्मी होगी। अभी बाज़ार का शॉप भी एक एक खुल रहा है। अभी गोला गाड़ो वाला घासों के लिए अभी निकल पड़ा है और अपने जानवरों के लिए अभी घास लाएगी। तो फाइनली मैं नूहड़ बाज़ार में पहुंच चुका हूं और ये है नूहड़ का खूबसूरत बाज़ार। और नूहड़ बाज़ार का मशहूर अमरस है, तो मैं आप लोगों को अभी अमरसों का शॉप ही दिखाता हूँ। अभी एक दुकान खुल रहा है क्योंकि टाइम है 7 बजे। कुछ दुकान खुल गई है और कुछ अभी अभी खुल रहा है। ये सामने आप लोगों को अमरसों का शॉप नज़र आ रही है। ये है स्पेशल अमरस है और यहाँ का ये मशहूर है। तो मैं फाइनली कॉलेज में भी आ चुका हूँ, अंदर कॉलेज में एंटर होता हूँ। तो मैंने कॉलेज में क्लासेस ले ली और अभी हमें छुट्टी मिल गई है। तो बारिश शुरू हो गई है और बहुत ज़्यादा खूबसूरत बरस रहा है।
और ये फ्लावर देखो यार, माशाल्लाह कितना ज़्यादा खूबसूरत फ्लावर है। तो अभी मैं नर्सरी से ऐसे गुज़र रहा हूँ। यहाँ पर बहुत ज़्यादा खूबसूरत खूबसूरत फ्लावर मौजूद है माशाल्लाह। तो अभी बारिश बहुत ज़्यादा तेज़ बरसने लगा, तो मैं यहाँ पर इस शॉप में बारिश से छुप गया हूँ। कितना ज़्यादा तेज़ बारिश बरस रहा है। तो बारिश थोड़ा कम हो गया तो मैं उस दुकान से निकला। जैसा बाहर निकला तो दोबारा बारिश बहुत ज़्यादा तेज़ शुरू हो गया। तो गाँव में मैं आ गया हूँ और गाँव में बिल्कुल बारिश नहीं हुई है, और वहाँ पर नूहड़ बाज़ार में तो बहुत ज़्यादा बारिश हो गई। और अभी यहाँ पर सिर्फ बूंदाबांदी हो रही है। आई माँ पता नहीं क्या बोल रही है। सु और तो संबारान रहो रहे थे दिल तो भी ही निश्ता। तो अभी सिर्फ यहाँ पर गाँव में बूंदाबांदी अभी स्टार्ट हो गई है। तो मैं घर में जाता हूँ, बैग रख देता हूँ और कपड़े चेंज कर लेता हूँ, क्योंकि मेरा पूरा कपड़े गीले हो चुकी हैं बारिश की वजह से। तो घर में आ गया हूँ और घर में जानवर बरामदे में किया है, क्योंकि हल्की हल्की बूंदाबांदी हो रही है और आंधी अभी आ गई है। बारिश वहाँ पर लूहड़ में हो गया, लेकिन मौसम यहाँ पर बहुत ज़्यादा खूबसूरत हो गया है, खुशगवार। हमारे किचन के लिए अभी छतें भी लाई है और यहाँ पर रख दिया है। तो इंशाल्लाह इनके ऊपर छत पे डालेंगे। हल्की हल्की बूंदाबांदी हो रही है और साथ में आंधी भी शुरू है। तो मैं किचन में जाता हूँ और दोपहर का खाना देख लेता हूँ कि क्या पका रहा है। चूल्हे पर यहाँ पर देख के रखा है, लेकिन अभी मुझे कोई आइडिया नहीं है तो देख के मैं क्या पकाया है। तो इससे मैं इस तरह हटा लेता हूँ। माशाल्लाह देख के मैं तो अभी भिंडी पकाई है, और ये देखो भिंडी यार माशाल्लाह। तो ऐसी मौसम में हम भिंडी खाएंगे, और भिंडी के साथ तंदूर का रोटी तो लाजिमी है। तो अभी तंदूर भी गर्म कर रहा है। जानवर अभी तक यहाँ पर इस बरामदे में मौजूद है और इस साइड तंदूर गर्म कर रहा है। इसमें आग जलाई है और थोड़ी देर बाद यहाँ पर मज़े से रोटी भी लगाएगी। तंदूर से आग बाहर निकल रहा है यार, देखो। तो ये अच्छा सा गर्म हो जाएगी तो फिर इसमें मज़ेदार सा तंदूरी रोटी लगाएगी। अभी थोड़ा थोड़ा तो सफ़ेद हो चुका है, मुझे तो ऐसा लग रहा है, लेकिन जो लकड़ी है ना वो थोड़ा गीले हो चुकी है, तो अच्छा सा आग नहीं जल रहा। तो दोपहर का खाना बिल्कुल तैयार हो चुकी है। तंदूर का रोटी भी बिल्कुल तैयार हो चुकी है और साथ में भिंडी का सब्ज़ी भी अभी लाया है। तो हम तंदूर के रोटी के साथ भिंडी खाएंगे और साथ में रायता भी लाया है और प्याज भी मौजूद है। तो हम जल्दी से दोपहर का खाना खा लेते हैं। तो ऐसी मौसम में दोपहर का खाना खाकर बहुत ज़्यादा मज़ा आ गया। तंदूरी रोटी थी और भिंडी का सब्ज़ी, तो बहुत ज़्यादा एंजॉय कर ली खाना। अभी बाहर निकल चुका हूँ, तो हल्की हल्की धूप भी निकल चुकी है और हवा भी चल रही है। गाँव में इतना ज़्यादा बारिश नहीं हुआ है, लेकिन फिर भी मौसम बहुत ज़्यादा खुशगवार बना दिया है। यहाँ पर तो सिर्फ बूंदाबांदी हो गई थी, और जहाँ पर मैं नूहड़ बाज़ार गया था तो वहाँ पर इतना ज़्यादा बारिश हो गई थी कि सड़क पर पानी मौजूद थी। लेकिन
वहाँ पर बारिश हो गया और मौसम यहाँ पर खूबसूरत बना दिया, खुशगवार। अभी मैं यहाँ पर अपने व्लॉग को इन कर लेता हूँ। आई होप आप लोगों को ये व्लॉग अच्छा लगी हो तो वीडियो को लाइक एंड चैनल को सब्सक्राइब कर देना। मिलते हैं कल इंशाल्लाह। हाफिज़, बाय बाय, टाटा, टेक केयर।